तो आज हम लोग का मन कर रहा था कुछ दाबेली टाइप का खाने था, और हम लोग जा रहे थे माँ नर्मदा के घाट, ग्वारी घाट। और यहाँ पर हम लोग को रास्ते में दिख गई भाई दाबेली, और यहाँ पर देख सकते हो पाव, उसके ऊपर आलू का मसाला, अनारदाने, मूंगफली, प्याज, भाई साहब बहुत सारी चीज़ आती है दाबेली में। और उसके बाद फिर ऊपर आलू का मसाला एकदम लोडेड करके, भाई साहब ये दाबेली जो आखिरी में बनती है इतनी सॉफ्ट और इतनी टेस्टी, क्या ही बताएं। तो ये देख सकते हो, ये हमारी दाबेली रेडी हो गई। प्योर देसी घी में इसको सेका जाएगा आराम से, और फिर देख सकते हो इसके बाद इसको डाल दिया जाता है सेव में अच्छे से बिल्कुल, और जो कि सेव इसके सारे साइड लग जाता है। उसके बाद ये प्याज, उसके बाद ये धनिया, और ये रेडी हो गई। तो आओ जल्दी से टेस्ट करो वीडियो को।